ओ देश मेरे तेरी शान पे सदके, कोई धन है क्या तेरी धूल से बढ़ के। तेरी धूप से रोशन, तेरी हवा पे जिंदा, तू बाग है मेरा, मैं तेरा परिंदा। दुनिया का सबसे महंगा कबूतर जिसकी कीमत इतनी है कि जिसे आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि कई लग्जरी कार खरीद सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रेसिंग पिजन की। लेकिन याद रहे कि ये वो पिजन नहीं है जो आमतौर पर लोग अपने घरों पर रखकर उड़ाते हैं। ये पिजन 1 या 2 किलोमीटर की रेस नहीं करते, बल्कि ये 100 से 1000 किलोमीटर की रेस करके वापस घर आ जाते हैं।